कहाँ जा रही है विनू? विनू हाँ इधर आ मैं जल्दी आ इधर। दीदी कहाँ जा रही है मीनू? खड़ी हो जा, खड़ी हुई है, खड़ी हो जा, वहीं जाएगी, स्टैंड अप। गिर ना जाए मीनू। बट इधर आ, मामा से बातें करते हैं। अच्छा बिट्टू उतरने की कोशिश कर रही है विनय। विनू आपको मेरी याद क्यों नहीं? विनू विनू विनया